नेचर के कुछ सीक्रेट्स इतने वियर्ड हैं कि आप सोच भी नहीं सकते। चलो देखते हैं। टॉप 3 सबसे अजीबो गरीब नेचुरल फिनोमेना। फैक्ट नंबर 1, ब्लड फॉल्स एंटार्क्टिका। एंटार्क्टिका में एक जगह से रेड कलर का पानी निकलता है, बिल्कुल खून जैसा। पर सच ये है कि ये पानी आयरन से भरा हुआ है, जो हवा में ऑक्सीडाइज होके रेड हो जाता है। स्पूकी राइट? फैक्ट नंबर 2, बायोलुमिनेसेंट बीचेस। कुछ समुंदर रात में चमकने लगते हैं, लिटरली ग्लो करते हैं। ये होता है एक माइक्रोस्कोपिक क्रीचर की वजह से जो लाइट एमिट करता है। मालदीव्स और लक्षद्वीप जैसे प्लेसेस में ये देखा जा सकता है। फैक्ट नंबर 3, कैटाटुम्बो लाइटनिंग, वेनेजुएला। एक जगह है जहां साल के 260 दिन तक बिजली गिरती है, बिना बारिश के। रात भर स्काई में लाइटनिंग का डांस शो चालू रहता है। कौन सा फैक्ट था सबसे ज्यादा माइंड ब्लोइंग? कमेंट करो और फॉलो फॉर मोर अमेजिंग फैक्ट।